शरद जोशी का ये एक व्यंग्य लेख है, टाइपराइटर पर प्रवाहवादी प्रयोग। लेखक टाइपराइटर सामने रखकर बैठ गया। अखबारी मांगों को जाने दो भाड़ में। मासिक पत्रिकाओं के लिए काट छाट कर लिखना, इतने हजार शब्दों से कम की कृति बनाना सब बेकार बातें हैं। आज वो नियंत्रित और सुसंगठित गला पकड़ अभिव्यक्ति से विद्रोह कर बैठा है। सारी सृष्टि प्रवाहमय है, न आदि न इंटरवल न अवसान। फिर बाह्य व्यावहारिक जगत की कार्यकारणता कैसी। आज टाइपराइटर पर आंतरिक जीवन की अनुक्रमता और व्यतिक्रम की प्रतिष्ठा करेगा। आज उसकी उंगलियों का संबंध उसकी चेतना के प्रवाह से है और किसी से नहीं। उसने सहज टाइप किया। गैतम की आबो पेड़ा चिपी पेड़ा चिपी, गैतम की आबो पेड़ा चिपी, घिस्से का वन चकचम, कोटी भापो जांगेर, मांगेर पार चला साबलू, तरी आखी आखिनारी गोए पुले हम, बाटकरी काट लगी गात मजा बाहरी, छलगत मत लंबी धत धत, देख बघा नर नारी 100। और वो एकाएक रुक कर स्वयं अपनी कृति की ओर साश्चर्य देखने लगा। क्या लिखा है उसने? ऐसा लगता है उसे टाइप करना ही नहीं आता। वो हंसा। व्यावहारिक बाह्य जीवन फिर अंतर्चेतना का मजाक बनाने लगा। ध्यान से पढ़ा। गैतम की आबो पेड़ा चिपी। उसके बाह्य ने अंतर के साथ तादाद में स्थापित कर लिया। धीरे धीरे अर्थ खुला। गैतम, ऐसा लगता है जैसे कहा गया है गए हुए प्रियतम। प्रीतम को संबोधित करने की जल्दी में बन गया गैतम। पेड़ा चिपी क्या है? पेड़ों में छुप छुप कर, अर्थात ओ गए हुए प्रीतम पेड़ों के पीछे छुपकर क्यों नहीं आते? ये घिस्सा क्या है? घिस्से का वन चकचम, कोई घिसने लायक वस्तु जिसके वन हो। अरे चंदन, तब तो अर्थ साफ है। चंदन का वन आज चांदनी में चमक रहा है। घंटे भर माथापच्ची के बाद लेखक ने जब सारी पंक्तियों के अर्थ निकाल लिए तो उसे आश्चर्य हुआ कि उसके मन में कोई अनुसूचित जनजाति का कवि बैठा गा रहा है। गैतम की आबो पेड़ा चिपी, घिस्से का वन चकचम, कोटी भापो जांगेर, मांगेर पार चला साबलू, अर्थात ओ गए हुए प्रीतम पेड़ों के पीछे छुप छुप कर आओ। आज चंदन का वन चांदनी में चमक रहा है। किसी की कुटिया में जगह भांपो, या यदि मन नदी के पार जाना मांगता है तो वैसा बोलो। तारी आखी आखिनारी गोए पुले हम, बाट करी काट लगी गात बधा बांधारी, अर्थात तेरी आंखों में ओ बड़ी आंखों वाली नारी, हम अपने को भूल गए। बाट कड़ी है, कांटा लगा है, तो अपना गात मेरी बाहों में दे दे। छलगत मतलंबी धत धत, देख भगा नर नारी 100, अर्थात छल से गले मत लग, धत धत, बाग से सैकड़ों नर नारी देख रहे हैं। लेखक ने सोचा, हाय मेरे अंतर में छुपा सुप्त आदिवासी आज कैसे जाग उठा। किस अज्ञात भीलनी से डुएट गा रहा है। इस कृत्रिम जीवन की तहों के अंदर, गहरे अंदर, कहते हैं कोई ओरांग उटांग बसता है। वही ओरांग उटांग अपनी श्रीमती ओरांग उटांग के साथ गीत गा रहा है। चंदन का वन, नदी, झोपड़ी और मुक्त मिलन की मेरी चाह, पर हाय बाग में सैकड़ों नर नारी देख रहे हैं। बाग जहां प्रकृति को कृत्रिम आकार प्रकार दिया गया है। नर नारी यानी आज के क्लीन शेव्ड नर और लिपस्टिकिता नारी मुझे घूर घूर कर देख रहे हैं और बोलते हैं, डेम जंगली कैसी हरकत पब्लिक में कर रहा है। और प्रवाहवादी लेखक युग युग से बिछड़ी हुई अपनी प्रियतमा को याद कर दुखी हो गया। उसकी उंगलियां थक गईं, थम गईं और वो पास पड़े सोफे पर टांगे सिकोड़ कर लेट गया। कुछ देर बाद वो फिर उठा। टाइपराइटर पर नया कागज चढ़ाया। नहीं, ऐसा प्रवाहवाद नहीं चलेगा जिसमें शब्द भी विकृत हों, अर्थ के लिए शीर्षासन करना पड़े। शब्द तो आत्मा से बंधे हुए हैं, वो तो सहज निस्तरित हो सकते हैं। बंधन का आरंभ वाक्य से होता है, जहां व्याकरण का नियंत्रण अनिवार्य है। मन में लेखक के ये भी भय कि इस पेड़ा चिपी को छापेगा कौन।
चित्रकला तो है नहीं जहां कला और उन्नत भावबोध के नाम पर खींची गई आड़ी टेढ़ी लकीरें भी पुरस्कृत हो जाएं। इस बार टाइपराइटर पर उंगलियों की स्वतंत्रता छिन गई थी, पर अभिव्यक्ति अभी भी बंधन विहीन ही थी। जो टाइप हुआ वो इस प्रकार है। चंद जिज्ञासाएं। 1। आम, तुम लंगड़े क्यों कहलाते हो जबकि तुम ऐसे नहीं? और यदि लंगड़े ना हो तो बताओ, क्या तुम पैर वाले हो? 2। यदि शेक्सपियर पर तुलसी का प्रभाव पड़ता ही तो क्या होता? डेस्डिमोना को वनवास मिलता और शायलॉक से हनुमान निपटते। 3। क्यों नहीं संसार के सारे नेता मिलकर इस शाश्वत समस्या पर विचार करते हैं? क्यों नहीं कि अक्सर सरौते से काटने पर सुपारी सड़ी ही क्यों निकलती है? 4। ये फिजूल की बात है जनाब कि कद्दू और मोटर के पहिए में साम्य है, और यदि साम्य सिद्ध भी हो जाए तो विश्वास रखें इससे कद्दू महंगा नहीं होगा। 5। ये अच्छा ही है कि इतिहास में शाहजहां एक ही हुआ। यदि मानो 8 शाहजहां होते तो क्या होता? 8 ताजमहल होते। जैसे हमारे शहर में 8 बड़े सेठ जी हैं तो 8 प्याऊ हैं। 6। व्यवस्था और शासन पर क्या क्या न बोलता अरस्तु, पर हायरी एथेंस की राजनीति उसे नगरपालिका का अध्यक्ष भी नहीं बनाया गया। 7। आधुनिक उपन्यासों के पुंसत्वहीन नायकों के क्लब में विचार किया जा रहा है, प्रायः 7वें अध्याय में ही नायिकाओं का भाग जाना नैतिक दृष्टि से उचित है या अनुचित? 8। क्या वो अन्याय नहीं है झींगुरों के साथ कि रात रात भर रियाज करने पर भी अभी तक उन्हें रेडियो कॉन्ट्रैक्ट नहीं मिला? अंतश्चेतना के प्रवाह के अंतर्गत टाइप की गई उक्त समस्त पंक्तियों को पढ़ने के बाद लेखक को संतोष हुआ, क्योंकि ये प्रश्न और ये नई स्थापनाएं आज तक साहित्य में नहीं हुई थीं। जैसे युगों से मौन बैठी जिज्ञासु आत्मा ने आज मुखर होकर अनेक प्रश्न एक साथ कर दिए। लेखक फिर सोफे पर लेट गया, लेकिन पहले के समान इस बार उसकी टांगें सिकुड़ी हुई नहीं थीं, चौड़ी फैली हुई थीं। एक क्षण को उसे लगा जैसे ये सोफा नहीं हिंदी साहित्य का इतिहास है। ये सोचने के बाद वो और टांगे फैलाने लगा।